हर्बल टॉनिक बताने वाला हूँ जो सांस के लिए, खांसी के लिए, जुकाम के लिए और आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा होगा। इस टॉनिक में आपको क्या लेना, तेज पत्ता, दालचीनी, सूखा अनारदाना, सूंठ, काली मिर्च, पीपल और इलायची का डाल के इसको पीस लेना। इसमें आपको बराबर मात्रा में क्या करना है, खांड डालना है। खांड में इसको बराबर मात्रा में मिला के एक मिक्स पाउडर बना लेना। इस मिक्स पाउडर को आपको शहद के साथ में दिन में 2 बार लेना है, जो आपको क्या करेगा, आपको खांसी, जुकाम और सांस फूलने जैसी प्रॉब्लम को उनसे राहत दिलाएगा, जो आपके हार्ट के लिए भी अच्छा होगा। दोस्तों, आपने ये लिया कि नहीं लिया, आपने अपनी इम्यूनिटी और ये हर्बल टॉनिक कैसे लिया, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।